we started with, I think, the day before This call yesterday. is now being recorded. The day before yesterday, we started with this chapter, that is transport layer. This is the second last chapter, that is fifth chapter of this subject, that is computer network. Okay, and we started with the basic introduction and the services which this layer is providing, that is the transport layer. Okay. So as far as this layer is concerned, 24 students have joined till now. Joined as early as possible, fast. So we started this chapter. I told you that this chapter is not having much weightage, but still few things are there which are important according to the exam point of view. And I'll focus on those points also. And I will tell you also that you need to study these points. Like I told you that we have a connection-oriented, connection-less protocol, that is TCP and UDP. These two are the main giant in this particular chapter, that is Transmission Control Protocol, TCP. And the second one is the UDP, that is User Datagram Protocol. Okay. So these are the two main topic which are expected in the examination. And even if it is MCQ based questions examination, then the question may be from anything, but these two are the important topic. Okay, so we started with the introduction part of this transport layer, that basically where it is located. As you can see, this is located between the application layer and the network layer logically. But agar dekha jaye to, we have one more layer, that is presentation layer. So we skip the presentation layer because presentation layer is not having that much functionality, so that we can make it as a chapter. Okay, we can count it as a chapter. It is not having that much function, so it has all the formatting related tasks. Okay, so directly we have this layer between the application and the network layer, having it provide basically process to process delivery. And we had a large discussion, we have a good discussion in the last to last session regarding this process to process delivery. With the help of this diagram, we have tried to understand how the delivery is between the process to process, because we know that our computer is having almost all computers having few applications which are running. Okay, for example, it may be running Mozilla Firefox, it may be running Google Chrome, it may be running my computer. Okay, you can say, and then Wireshark, and then Cisco Packet Tracer, any application which make use of the internet. Okay, so if you are running those applications, then might be they are having some kind of processes which are running behind the scene. So they'll be having some processes. Okay, so those processes wants to communicate. Okay, so basically the communication we have to, with the help of this transport layer, the communication or the delivery of packet, the delivery of data is to be done between the two processes of two different hosts or two different computers. Okay, as you can see in the diagram that you have learned regarding the data link layer. So data link layer provide one hop to next hop, next hop to next hop, then next to next. So between the two node, or sorry, between the two node, or we can say between the two routers, we can say. So two jo bhi aapke beech mein devices hain, dono ke beech mein jo communication hai, jo delivery hai, so that is responsible, that is the responsibility of the data link layer. Then computer to computer, or we can say host to host delivery, is the responsibility of your network layer. And then afterward we are having, because after reaching the packet, after reaching at the network layer, at the computer, after reaching पैकेट जब आपका नेटवर्क आपके जब कंप्यूटर तक पहुंच जाएगा, तो आपके नेटवर्क लेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म है. इसके ऊपर आपका कौन काम करेगा? आपका ट्रांसपोर्ट लेयर काम करेगा. ट्रांसपोर्ट लेयर इज हैविंग यू नो कैपेबिलिटी टू डिलीवर द पैकेट डायरेक्टली टू द प्रोसेस विच हैज़ रिक्वेस्टेड. किसने मंगवाया था उसको जाके हैंड टू हैंड डिलीवर करेगा. ओके, सो वी लर्न अबाउट दैट, दैट इज प्रोसेस टू प्रोसेस डिलीवरी. देन वी केम टू नो, we come to know about the one more address or one more thing, that is port number. Okay, the IP address, or we can say the logical address plus port number becomes the socket address. Okay, and the socket address is required in order to reach your packet at the proper process. Okay, कंप्यूटर तक नहीं पहुंचना है, होस्ट तक नहीं पहुंचना है, बल्कि कंप्यूटर के अंदर के जो बहुत सारे प्रोसेसेस है, उन प्रोसेस में से किसी एक प्रोसेस तक पहुंचना है, जिसने रिक्वेस्ट किया था उसके पास जाना है. ओके, सो दैट कैन बी डन, एंड दैट इज पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ द पोर्ट नंबर. एज यू हैव सीन दिस डायग्राम, योर पैकेट हैज रीच्ड
your packet has reached the 193.14.26.7. So, okay, this computer was having IP address, this one, okay. So, this packet has reached over there, but this computer is running 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 number of processes it is running, okay. Your computer is running or executing number of application which are having their number of that amount of processes which are executing behind the scene. So yahan par kitne 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, for example 6 applications are running or executing on the computer, okay. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 processes are executing behind the scene, okay. And out of these 6 processes jisne request kiya honga to usko ye packet deliver honga, okay. That is the process to process delivery of packet, which is only possible with the help of this transport layer, okay. That's why transport layer ka kaam kafi important hai, because it provides process to process delivery. After that, ye to humne ek thoda sa extra gyan dekhe the, ICN ranges. These are about the ports. We have total number of ports, that is 65,535, okay. So these are the total number of ports, and out of these ports we have from 0 to 1023. It means total 1024 number of ports are called well known port, okay. The remaining aage ke jo hai 1024 se lekar 49151, ye aapke registered port hai, with the permission it can be used, and then remaining dynamic is. So this is just someone. Socket address ke bare mein bataya aapko maine, IP address plus port number becomes a socket address, okay. Come to the encapsulation. ये सारी चीजें already हम लोग किए, हर layer पे almost ये चीजें होती हैं. Encapsulation and decapsulation आपको पता ही है, बट फिर भी चलो देखते चलते हैं. इनकैप्सुलेशन इज ऑलवेज, यू नो, वी ऑलवेज नो दैट इनकैप्सुलेशन हैपेंस एट द सेंडर साइड, डीकैप्सुलेशन डज एट द रिसीवर साइड, ओके. सो व्हेन अ प्रोसेस और मैसेज इज टू बी सेंड, इट पासेस द मैसेज टू द ट्रांसपोर्ट लेयर अलोंग विद द पेयर ऑफ सॉकेट एड्रेस. जाहिर बात है कुछ ना कुछ हेडर, हमने कहा सिर्फ हेडर लगेगा, अब वो हेडर में क्या होता है, एट ट्रांसपोर्ट लेयर उसके अंदर सॉकेट एड्रेस लगेगा. सॉकेट एड्रेस में लॉजिकल एड्रेस एंड योर पोर्ट नंबर दोनों होगा. अब यही इनकैप्सुलेशन अगर आपका एक लेयर नीचे आ जाओ, ठीक है, यानी कि आपका नेटवर्क लेयर पे बात करो. सो एट नेटवर्क लेयर पोर्ट नंबर का कोई जिक्र ही नहीं, यहाँ पर पोर्ट नंबर की बात ही नहीं चल रही है. वहाँ पर किसकी बात चल रही है, वहाँ पर तो आपका लॉजिकल एड्रेस काम करता है, ओके. तो आपका नेटवर्क लेयर पे लॉजिकल एड्रेस काम करेगा, बट जब बात पोर्ट नंबर की आती है, यानी सॉकेट एड्रेस की आती है, तो सॉकेट एड्रेस आपका बेसिकली कहाँ पर इंट्रोड्यूस होता है, आपके ट्रांसपोर्ट लेयर पर होता है, ओके. सो यहाँ पर जो इनकैप्सुलेशन होगा, देखो हर लेयर पर इनकैप्सुलेशन आप देख रहे हैं. डेटा लिंक लेयर में भी इनकैप्सुलेशन दिखा आपको, नेटवर्क लेयर में भी इनकैप्सुलेशन दिखा, ट्रांसपोर्ट लेयर में भी इनकैप्सुलेशन है. सो दिस इनकैप्सुलेशन इज बीइंग डन एट ऑल दी, यू नो, वी कैन से ऑल दी लेयर्स, ओके. बट इनकैप्सुलेशन के अंदर क्या होता है, बेसिकली सम हेडर्स आर एडेड, ओके, अकॉर्डिंग टू द लेयर सम हेडर्स आर एडेड, ओके. तो जैसे एग्जाम्पल यूर डेटा लिंक लेयर, ओके, उसने जब हेडर ऐड किया था तो कुछ मैक लेयर वगैरह कुछ ऐड किया था. तो आपके नेटवर्क लेयर ने जब हेडर ऐड किया, यानी इनकैप्सुलेशन किया, तो कुछ आईपी एड्रेस वगैरह ऐड किया. और जब आपका ट्रांसपोर्ट लेयर जब करेगा, तो वो क्या ऐड करेगा, सॉकेट एड्रेस ऐड करेगा. सॉकेट एड्रेस में लॉजिकल एड्रेस, यानी आपका आईपी एड्रेस प्लस आपका पोर्ट नंबर, दोनों चीज़ रहती है, ओके. तो ये चीज़ें इनकैप्सुलेशन में होंगी, और वो चीज़ें आगे चल के फिर उसको रिमूव करेगा. कौन करेगा रिमूव, योर रिसीवर इज गोइंग टू डीकैप्सुलेट द थिंग्स वॉट एवर इट हैज रिसीव, ओके. एंड डीकैप्सुलेशन में आपका हेडर इज ड्रॉप, यू कैन सी द अंडरलाइन मैसेज. When the message arrives at the destination transport layer, तो ऐसा घूम के गया और फिर ऊपर जा रहा है, because receiver, आपका receiver side पे आपका data यहाँ से नीचे वाली layer से ऊपर जाएगा, ठीक है. So from starting from physical layer, खुलते खुलते last में आपका data फिर खुल जाएगा, ठीक है. एक diagram था, मैंने आपको शायद बताया था कि नहीं बताया, वो diagram में पूरे सारे headers added थे, कि जब आपका, मैं देखता हूँ अगर मुझे डायग्राम दिला तो मैं आपको बताता हूँ. अच्छा डायग्राम था, समझने के लिए आसान था. नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, कहीं और था वो. ऐसे ही कुछ डायग्राम था जिसके अंदर आपके सारे लेयर्स थी, ओके,
यू कैन सी सारी लेयर्स थी, और सारे लेयर्स में यहाँ पर जब एप्लीकेशन लेयर्स, यहाँ पर तो कुछ नहीं होता, यहाँ पर तो सारे प्रोटोकॉल्स है आपके, आपके प्रेजेंटेशन लेयर में फॉर्मेटिंग पे काम होता है, उसके बाद में सेशन लेयर है सेशन मेंटेनेंस के लिए। तो मेन जो आपके है ना, ये नीचे की चार लेयर्स हैं, ठीक है, मैं भूल गया था बोलना आप लोग को रिगार्डिंग द सेशन लेयर ऑल्सो। तो सेशन और प्रेजेंटेशन को काउंट ही नहीं करते हैं। ट्रांसपोर्ट लेयर अपने अपने लेयर का इनकैप्सुलेशन करेगा, आगे भेजेगा। नेटवर्क लेयर अपने अपने लेवल का इनकैप्सुलेशन करेगा, आगे भेजेगा। डेटा लेयर अपने लेवल का इनकैप्सुलेशन करेगा, आगे भेजेगा। फिजिकल लेयर लेगा, रॉ बिट्स में कन्वर्ट करके भेज देगा। फिर आपका ये फिजिकल लिंक के थ्रू जाएगा डेटा आपके रिसीवर पे। फिर रिसीवर के पास जाने के बाद में आपका फिजिकल लेयर लेगा, सब अरेंज करके ऊपर भेजेगा। अरेंज करके ऊपर गया, आपको डेटा लिंक लेयर आउटर पार्ट निकालेगा, हेडर पार्ट रिमूव करेगा। जो जो हेडर आपके सेंडर वाले डेटा लिंक लेयर ने ऐड किया था, वो आपका हेडर पार्ट रिसीवर वाला जो डेटा लिंक लेयर है वो उसको रिमूव करेगा। तो दोनों जहाँ पर इसलिए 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 को ये डायग्राम भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखो पीयर टू पीयर प्रोटोकॉल सेवेंथ सिक्स, यहाँ पर देखो आपका ये आपका ये ना, तो देर इज़ अ नो इंटर क्या बोलेंगे इसको, देर इज़ अ कनेक्टिविटी बिटवीन द टू प्रोटोकॉल्स ऑन द डिफरेंट होस्ट। ओके, तो यहाँ पर आपका जो जो चीज़ आपके सेंडर साइड वाले ने ऐड किया है, तो वो वही चीज़ सेम लेयर वाला रिसीवर साइड वाला उसको रिमूव करेगा। तो इनकैप्सुलेशन होता है या डीकैप्सुलेशन, सेम वाइस वर्सा इसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। सो इनकैप्सुलेशन डीकैप्सुलेशन हम लोग काफ़ी दिन से सुनने में आ रहे हैं, तो इसको हम लोग ऐसे और एक्सप्लेन कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ डायग्राम। एज यू कैन सी दिस इज वी आर गेटिंग फ्रॉम द एप्लीकेशन लेयर एंड वी आर शोइंग इट डायरेक्टली टू द ट्रांसपोर्ट लेयर दैट दिस मैसेज, दिस पर्टिकुलर मैसेज वॉट एवर इज कमिंग फ्रॉम द एप्लीकेशन लेयर वी आर पुटिंग इट इनसाइड द पैकेट। ओके, वी आर पुटिंग इट इनसाइड द पैकेट बाय एडिंग अ हेडर। ओके, अभी हेडर सिर्फ हेडर लिख दिया हम लोगों ने, अब हेडर में क्या रहेगा आप को समझ सकते हो कि यहाँ पर हेडर में ट्रांसपोर्ट लेयर का हेडर रहेगा। अब ट्रांसपोर्ट लेयर के हेडर में बेसिकली सॉकेट एड्रेस होता है, ये हमको पता है, लेकिन वहाँ पर हम लोग को लिखने के लिए सिर्फ हेडर लिखेंगे, ठीक है, जनरली जेनरिक वे में सिर्फ हेडर लिखा जाएगा। ओके, सो वी हैव एडेड द हेडर एंड वी विल फॉरवर्ड द पैकेट टू द नेक्स्ट लेयर, देन नेक्स्ट फिर अपना हेडर ऐड करेगा, फिर आगे भेजेगा, फिर अपना ऐड करेगा। सो दिस इज द कंसेप्चुअल थिंग, यू नो, वी आर विच इज कमिंग एट द सेंडर साइड फ्रॉम टॉप टू द बॉटम। तो ये इनकैप्सुलेशन हुआ, फिर रिसीवर साइड पे नीचे से होता, फिर सारे हेडर निकलते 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 आए, और फिर आपका ट्रांसपोर्ट लेयर वाला उस पर्टिकुलर हेडर को जो कि सेंडर वाले ने वो हेडर ऐड किया था, इनकैप्सुलेट किया था, वो यहाँ पर डीकैप्सुलेट करेगा, निकालेगा। और कौन से प्रोसेस को देने का है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर, इसे चेक करेगा, अच्छा ये वाला ठीक है, उसको फिर भेजेगा। सो यहाँ पर आपका जो है ना, बोलेंगे कि लेयर टू लेयर कनेक्टिविटी भी होती है। दैट्स अ कंसेप्चुअल मॉडल जो कि बना गया, बहुत पावरफुल है। अगर थोड़ा सा आप लोग अच्छे से और इमेजिन करेंगे, सो यू विल रियली यू विल रियलाइज के भाई हाँ, इट वर्क्स वेल। ओके, सो डीकैप्सुलेशन एट द रिसीवर साइड। सो इनकैप्सुलेशन डीकैप्सुलेशन आर द वेरी कॉमन टर्म विच कैन बी विच आर इम्प्लीमेंटेड ऑन ईच एंड एवरी लेयर, सो एज अ पार्ट ऑफ दिस ट्रांसपोर्ट लेयर यहाँ पर भी है। देन वी हैव मल्टीप्लेक्सिंग एंड डीमल्टीप्लेक्सिंग, हम लोग ने शायद ये डेटा लिंक लेयर में भी देखा था। सो बेसिकली मल्टीप्लेक्सिंग, सेंडर साइड पे मल्टीप्लेक्सिंग होगी और रिसीवर साइड पे आपका डीमल्टीप्लेक्सिंग होगी, एज वी ऑलवेज नो। सो मल्टीप्लेक्सिंग बेसिकली इट एक्सेप्ट यू नो इट एक्सेप्ट आइटम्स और इट एक्सेप्ट पैकेट फ्रॉम मल्टीपल यू नो मोर देन सोर्स। ओके, फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक दो तीन चार, तो चार प्रोसेस काम कर रहे हैं। ओके, दो को डेटा सेंड करना है तो दोनों के उनको लेगा और आके फिर फॉरवर्ड करेगा। सो ये क्या हो गया, मल्टीप्लेक्सिंग हो गई, और जाकर फिर वो मल्टीपल सोर्स को देगा, ठीक है, यानी कि रिसीवर साइड पर। जो मैं आपको डायग्राम पहले बताता हूँ तो समझेगा ज़्यादा। दिस इज द वेरी सिंपल डायग्राम ऑफ मल्टीप्लेक्सिंग एट द सेंडर साइड एंड डी मल्टीप्लेक्सिंग एट द रिसीवर साइड। फर्स्ट सेकेंड यू कैन सी विद द हेल्प ऑफ दिस मल्टीप्लेक्सर मॉड्यूल वी हैव अ सिंपल मॉड्यूल दैट इज द मल्टीप्लेक्सर विच इज एक्सेप्टिंग आइटम फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेस। Maybe the sources are nothing but the processes. Okay, so it is accepting multiple, you know, packets from multiple sources and is forwarding the pack. सारे को एक साथ में क्या कर रहा है, फिर आगे forward कर रहा है, एक एक करके सबको जो भी है वो forward करेगा। And फिर वो पूरे layer से होके जाके अपना वायर से गुजर के फिर जब वो रिसीवर के पास पहुंचेंगे तो रिसीवर के पास में जाके वो जिसका जिसको देने का है वो सबका दे देगा। बिकॉज वी आर डीलिंग विद, बिकॉज इट इज़ नॉट नेसेसरी दैट इफ यूर सिस्को पैकेट ट्रेसर इज रनिंग, इफ यूर सिस्को पैकेट ट्रेसर इज रनिंग देन इट इज़ ओनली यूजिंग द इंटरनेट। हो सकता है आपका वायरशार्क भी ओपन हो सकता है आपका गूगल क्रोम भी ओपन हो सकता है आपका मोज़िला फायरफॉक्स भी ओपन हो, एंड ऑल दीज थ्री एप्लीकेशन
सिस्को, वायरशार्क एंड यूर गूगल क्रोम, हो सकता है यूर मोजिला फायरफॉक्स इज ऑल्सो वर्किंग. सो ये चार आपके एप्लीकेशन है. ऑल दीज फोर एप्लीकेशन आर यूजिंग द इंटरनेट ऑन द सेम साइट सेम टाइम. ठीक है, ये चारों के चारों सेम टाइम पे इंटरनेट यूज कर रहे हैं, कैसे करेंगे? तो वी हैव अ मल्टीप्लेक्सिंग एंड डी मल्टीप्लेक्सिंग. सो डेटा चारों चारों को साथ में मिलेगा, चारों का डेटा साथ में जाएगा. जाने के बाद में ऑब्वियसली उसको मेंटेन करने के लिए मल्टीप्लेक्सर के पास में जाहिर बात है कुछ ना कुछ मैकेनिज्म होगा. दैट वी आर नॉट गोइंग टू केयर इट अबाउट इट. सो दैट मल्टीप्लेक्सर इज गोइंग टू केयर इट अबाउट. ओके, सो चारों फॉर एग्जाम्पल चार में से ये दो प्रोसेस को का डेटा था लिया, तो इट एक्सेप्ट आइटम फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेज टेकन, देन इट विल ट्रांसफर. देन ट्रांसफर होने के बाद में एट द रिसीवर साइड क्या करेगा, उसको जितने भी अपने पास आए थे दो प्रोसेस ने भेजे थे तो दो प्रोसेस को उनको डेटा आके लाके दे देगा. होता है ना, कोई आदमी जा रहा है कोई सामान लेने, तो बाजू वाले बोलते हैं भाई हमारा भी लेकर आओ, हमारा भी लेकर आओ. तो तीन लोगों का आपने अपने पैसे ले लिए और मार्केट गए, सामान लाए, सामान ला के फिर आपने जहाँ उनको देना था सबको इसको इसका इसका सबने आपने दे दिया. सो मल्टीप्लेक्सिंग में यहाँ तो सेम जगह पर हो रही है, हो सकता है यहाँ पर सेंडर और रिसीवर दोनों अलग अलग जगह पर होती है. सो दैट इज जस्ट एन एग्जाम्पल जस्ट करिए. सो मल्टीप्लेक्सिंग डी मल्टीप्लेक्सिंग भी है, देन फ्लो कंट्रोल भी है. फ्लो कंट्रोल यू नो वाई यू नो हाउ फ्लो कंट्रोल इज हाउ मच इम्पॉर्टेंट इज फ्लो कंट्रोल इज फॉर ईच एंड फॉर द ट्रांसमिशन ऑफ डेटा for the transmission of data in the medium. Okay, so basically we have two you know concept like pushing and pulling. Okay, pehle diagram dekhna chahiye aap log ko, uske baad mein fir padhna chahiye. So as you can see the diagram, acha I have one more book. Okay, TCP/IP protocol suite. TCP/IP protocol suite ek aur book hai. Ek to maine aapko book bataya hu data communication and networking. The books which I am referring, the first book, Data, Communication and Networking, उसके author है बैरोज ए फॉरोजन. ओके, दूसरी और एक बुक है जहाँ से मैंने अब रेफर करना शुरू किया हूँ आपको, जो स्लाइड जो ऑरेंज कलर की पिंक कलर की जो लाइनिंग दिख रही है ना, तो ये उस बुक में से है जिसका नाम है TCP/IP Protocol Suite, और उसके भी author fortunately बैरोज ए फॉरोजन ही है. ठीक है, सो दीज टू बुक्स विल कम्प्लीट योर सिलेबस, पूरा का पूरा सिलेबस आपको इसी में मिलेगा. लेकिन बुक्स अच्छी खासी है. ठीक है, इतनी मोटी मोटी बुक है लेकिन दोनों की PDFs मेरे पास में. सो दोनों की मैं आपको PDF वापस से देख लूंगा, नहीं हुई तो मैं आप लोगों को फॉरवर्ड कर दूंगा. एटलीस्ट आप लोग रेफर करना, सारा मटेरियल सारे इन्फॉर्मेशन आपको उसी बुक में से मिलेंगी. मैं कोई और बुक, कोई टेकमैक्स, कोई ये वो मैं रेफर नहीं करता हूँ, ये रेफर करता हूँ. ठीक है, तो आपको जो भी डेटा मिलेगा मतलब ऑथेंटिक बुक में से मिलेगा. एंड फॉरोजन भाई साहब जो है ना बहुत अच्छे ऑथर है और काफ़ी कॉन्सेप्ट को अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखते हैं. सो इफ यू रेफर द बुक, एक बार बुक पढ़ेंगे आप लोग, सो विल फाइंड इट वेरी गुड. ओके, so coming to the pushing and pulling concept in the flow control, as we know that ke pushing and pulling are sorry the flow control is why so important, because if the more data is given to the sender and if sender will not accept the data, then what will happen, the remaining packets will be dropped. Wastage matlab retransmit matlab ho sakta hai kuch clashes ho jaye, fir retransmit ho sakta hai kuch zyada gardi ho jaye, crowd jama ho jaye, congestion, bolo kitne sare problems aa sakte hain. Lot of problems may occur cause of the lack of you know the flow control. Okay, so flow control if it is not proper, then it may cause congestion, and we don't want congestion to occur in our medium. Okay, so what we have to do, we have to control the flow of packets which are going from sender to the receiver. Okay, so between the two point or between the between the two hosts, okay, there must be a flow control. Okay, for flow control we have two things, that is pushing and pulling, that's all. Ab pushing mein kya hota hai, diagram dekho, left hand side ka diagram, main diagram se aap log ekdam samajh jayenge, simple samajh jayenge, to aap log baki ka content aap log khud bhi likh sakte hain. Theek hai, so main aap log ko hamesha diagram refer karwata hu. So in pushing receiver ka koi requirement nahi hai, aapka producer kya karega, data produce karega और सेंड करेगा, कंज्यूमर को सेंड करेगा. कंज्यूमर फिर क्या करेगा, उसको रिप्लाई देगा कि भाई इतना भेज मत भेज या भेज, जो भी है वो रिप्लाई देगा. मतलब
कुछ प्रायर रिक्वेस्ट कोई मतलब के प्रायर रिक्वेस्ट पे नहीं करेगा, बल्कि वो अपनी तरफ से डेटा सेंड करके देगा। ये एक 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 आपके पुशिंग का कॉन्सेप्ट है। पुलिंग का कॉन्सेप्ट क्या है, पहले एक बार समझ लो, उसके इसके बाद में हम लोग उसको रीड करते हैं तो और चीज़ समझेंगे। वो पुलिंग में बेसिकली ये होता है कि ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द कंज्यूमर, ऑन द रिक्वेस्ट ऑफ द कंज्यूमर, योर कंज्यूमर गिव द रिस्पॉन्स फर्स्ट और द रिक्वेस्ट फर्स्ट टू द प्रोड्यूसर। एज यू कैन सी, यहाँ पर आपका जो कंज्यूमर है, इट इज़ रिक्वेस्टिंग टू द प्रोड्यूसर दैट प्लीज सेंड सम डेटा और प्लीज सेंड दीज मैसेजेस। ओके, तो उसके बाद में फिर जो ये जो डिलीवरी होती है, वो डिलीवरी ऐसे होती है, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो रहा है, अब इसको आपस समझो। यहाँ पर पहले डिलीवरी होती है, पहले डेटा जाता है, उसके बाद में फिर यहाँ से फ्लो कंट्रोल के लिए मैसेज जाता है, भाई भाई ज़्यादा भेज दिया, कम भेजो, भाई अभी मत भेजो, थोड़ी देर बाद में भेजो, या भाई अभी फिलहाल मत भेजो, जो भी है। तो वो इन्फॉर्मेशन बाद में जाती है, यहाँ पर पहले रिक्वेस्ट आती है, बाद में वन एंड टू नंबर दोनों, आप लोग दोनों का कंपेयर कर सकते हैं। द डिलीवरी ऑफ आइटम्स फ्रॉम अ प्रोड्यूसर टू अ कंज्यूमर कैन अकर इन वन ऑफ द टू वेज। ओके, एंड व्हाट आर दीज टू वेज, द फर्स्ट इज पुशिंग एंड द सेकेंड इज पुलिंग। ओके, इफ द सेंडर डिलीवर्स आइटम्स वेन एवर दे आर प्रोड्यूस्ड विदाउट द प्रायर रिक्वेस्ट, वन थिंग इज दैट विदाउट द प्रायर रिक्वेस्ट फ्रॉम द कंज्यूमर, कंज्यूमर ने कोई रिक्वेस्ट नहीं किया, प्रोड्यूसर ने प्रोड्यूस करके डिलीवर किया, इट इज रिफर्ड एज पुशिंग। सेकेंड, इफ द प्रोड्यूसर डिलीवर्स द आइटम आफ्टर द कंज्यूमर हैज़ रिक्वेस्टेड, कंज्यूमर की रिक्वेस्ट पर अगर प्रोड्यूस करके उसने आइटम डिलीवर किया है, देन इट इज कॉल्ड एज पुलिंग। तो दो कॉन्सेप्ट है, पुशिंग एंड पुलिंग। पुशिंग में ज़बरदस्ती और पुलिंग में ऑन द डिमांड, ठीक है, ऑन डिमांड। सो ये दो चीज़ें, दो कॉन्सेप्ट यूज करते हैं वाइल मेकिंग द फ्लो कंट्रोल ऑन द ट्रांसपोर्ट लेयर। ओके, सो ये दो चीज़ है। फटाफट बढ़ते हैं आगे, दिस इज द डायग्राम फॉर इट। अच्छा, मैंने यहाँ पर कुछ लिखा नहीं हूँ, बिकॉज दिस यू आर वेल मैच्योर्ड दैट यू कैन अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, यू नो, फ्रॉम विदाउट एनी पॉइंट्स ओनली। एरर कंट्रोल, ओके। सो रिगार्डिंग एरर कंट्रोल वी हैड अ डिस्कशन, यू नो, लॉट ऑफ टाइम वी हैड अ डिस्कशन दैट एरर कंट्रोल इज ऑल्सो सो इम्पॉर्टेंट, बिकॉज इफ एरर इज प्रोपगेटेड इन टू द मैसेज एंड देन इट विल बी इफ द एरर कम्स इन द मैसेज, ओके, एंड दैट मैसेज विल बी एंड दैट मैसेज विल बी फॉरवर्डेड इन द नेक्स्ट लेयर, देन वॉट विल हैपन, दैट एरर विल इंक्लूड इन दैट पर्टिकुलर मैसेज एंड इट विल बी प्रोपगेटेड। ओके, तो आगे जाके फिर आपको फिर एरर मिलेगा, एंड प्रोड्यूसिंग द डेटा विथ एरर is not a good idea. Okay, so what we have to do at each and every level, we have to check for the errors also. Okay, if it contains the error, then we have to first detect it and then we have to correct it also. Okay, if the data and for that purpose we are having, you know, number of mechanisms. For that reason we are having number of mechanisms. The some of the mechanisms are having capability to only detect the errors, and some are having capability to detect as well as they can correct the errors. Okay, तो थोड़ा सा रिकॉल कर लो, डेटा लिंक लेयर में हम लोग ने किया था। सो एट द ट्रांसपोर्ट लेयर वी हैव सिक्वेंसिंग एंड एक्नॉलेजमेंट, टू कॉन्सेप्ट फ्रॉम विच वी कैन कंट्रोल द एरर। अब सिक्वेंसिंग आपको पता है, प्लीज समवन फ्रॉम योर साइड इफ यू कैन से अबाउट द सिक्वेंसिंग, क्या होती है सिक्वेंसिंग, आप लोगों को पता है सिक्वेंसिंग क्या है? मैंने आप लोगों को बताया था डेटा लिंक लेयर के अंदर सिक्वेंसिंग, कहाँ बताया था मुझे याद नहीं। सिक्वेंसिंग एक्नॉलेजमेंट तो आप लोगों को पता है, डेटा भेजा, एक्नॉलेजमेंट आया तभी भेजेंगे, तो इससे क्या होगा कि एरर के चांसेस कम से कम हो जाएंगे। सो वी हैव कंट्रोल द चांसेस ऑफ एरर। ओके, इन द सेम वे व्हाट इज सिक्वेंसिंग फ्रॉम योर साइड प्लीज, मैं ही बोलूँगा कि आप लोग भी बोलेंगे, मैं बोला तो भी अच्छा नहीं, आप लोग भी बोलना चाहिए। अरे बोलो शिफा, कैन यू प्लीज पुट सम लाइट ऑन सिक्वेंसिंग, मिसबा, अमान, अत्रुबा, इनायत, वेयर इज इनायत, इनायत,
यस इनायत, बोलो व्हाट इज सिक्वेंसिंग, कुछ आइडिया सिक्वेंसिंग के बारे में? हाँ लिख के भेजेंगे। सिक्वेंसिंग इज द स्पेसिफिक ऑर्डर इन विच इंस्ट्रक्शंस आर परफॉर्म, दैट्स अ जेनरिक यू नो मीनिंग वी कैन हैव फॉर सिक्वेंसिंग, बट व्हाई दिस इज यू नो डन टू गिव नंबर्स और ऑर्डर? गुड, एक सेकेंड। हाँ यस, किसी ने आंसर किया है, देखते हैं आंसर क्या है। फ्रेमिंग, टू गिव नंबर्स और ऑर्डर सो एज चेक इफ एवरीथिंग इज सेट। यस गुड श्रुति, वेरी गुड। फ्रेमिंग, यस फ्रेमिंग होती है। फ्रेमिंग के आगे फिर उसको सबको नंबर्स दिया जाता है, ठीक है, दैट इज द जिसको जो नंबर देते हैं ताकि वो सिक्वेंस में आए, पूरे प्रोसेस को सिक्वेंसिंग बोलते हैं। गुड गुड, एटलीस्ट एटलीस्ट जो लोगों ने ट्राई किया दैट्स ग्रेट अप्रिशिएबल। सो बेसिकली सिक्वेंसिंग एंड एक्नॉलेजमेंट आर दी टू यू नो वे फ्रॉम विच वी कैन कंट्रोल दी एरर। ओके सो देखो हर लेयर अपने अपने लेवल अपने हिसाब से जो मैकेनिज्म्स है जो मैथड्स है वो अप्लाई करेगा एंड वो आगे उसको प्रोसीड करेगा। फॉर एरर कंट्रोल वी हैव सीन दैट वी आर हैविंग लॉट ऑफ मैकेनिज्म, लाइक वी हैव CRC फॉर एरर कंट्रोल, वी हैव हैमिंग कोड फॉर फॉर इट, वी हैव यू नो अदर मैकेनिज्म सो दैट इट कैन बी इम्प्लीमेंटेड एंड वी कैन डिटेक्ट एंड करेक्ट दी एरर्स। ओके बट यहाँ पर इन लोगों ने इतना इम्प्लीमेंट किया है सिर्फ सिक्वेंसिंग के, भाई यहाँ पर एट द सेंटर साइड यू हैव डेटा डिवाइडेड इनटू नंबर ऑफ फ्रेगमेंट्स, नंबर ऑफ फ्रेम्स, ओके नंबर ऑफ सेक्शन, तो ये हर हर लेयर पे उनके नाम से अलग अलग है, ठीक है, हम लोग तो एक्जैक्टली कुछ नाम बोल नहीं सकते। तो बेसिकली जो आपके सेक्शन है छोटे छोटे पार्ट में जो डिवाइड किया है, सो वी विल गिव द नेम सॉरी वी विल गिव द नंबर टू ईच एंड एवरी पार्ट और द पैकेट और द यू नो फ्रेम जो भी आप बोलो, तो हर एक को अपने नाम देंगे। तो क्या होगा, व्हेन यू आर गोइंग टू असेंबल ऑल दीज फ्रेम्स, व्हेन यू आर गोइंग टू असेंबल ऑल दीज पैकेट एट द रिसीवर साइड, देन इट विल बी इजी फॉर यू टू असेंबल, इट विल बी इजी फॉर यू टू गैदर ऑल द पैकेट एंड सो दैट यू कैन ईजीली आइडेंटिफाई दैट विच पैकेट इज मिसिंग, विच फ्रेम इज मिसिंग, सो दैट यू कैन डिमांड फॉर द रिसेंट। ओके यू कैन डिमांड टू रिसेंट दैट पर्टिकुलर स्पेसिफिक पैकेट। ओके सो दैट सिक्वेंसिंग इज इम्पॉर्टेंट सो दैट वी कैन ईजीली अच्छा अभी अगर हुआ पॉसिबल हुआ कि हम लोगों ने सिक्वेंसिंग नहीं अप्लाई की, एक छोटा सा एग्जाम्पल, सो वी हैव नॉट अप्लाइड द सिक्वेंसिंग एंड वी गॉट ऑल द पैकेट्स। ओके अनफॉर्चुनेटली फ्यू ऑफ द पैकेट आर यू नो नॉट रिसीव्ड, ओके एंड वी हैव नॉट डिमांडेड फॉर द, हुआ बीच में कुछ हुआ रिसेंट हुआ लेकिन फिर बीच में लॉस हो गए, पैकेट नहीं मिला, क्या होंगे आगे चल के, आपका जो आपके जो पैकेट्स जा रहे हैं आपके जो फ्रेम्स जा रहे हैं सो दोज आर इनकम्प्लीट वन। ओके एंड उन डेटा से जो आप उन उन पर्टिकुलर फ्रेम से जो कि इनकम्प्लीट है जो वो आगे जाने के बाद में आपका जो डेटा फॉर्म होगा वो डेटा भी आपका इनकम्प्लीट रहेगा। ओके एंड वी डोंट वॉन्ट के दिस थिंग टू बी हैपन एट द रिसीवर साइड, इससे क्या होगा इम्पैक्ट गलत आएगा। ठीक है आप लोग बोलेंगे अरे यार कितनी स्पीड स्लो है, अरे यार एकदम कभी कभी इमेज दिख रहा है कभी नहीं दिख रहा है, कहीं डेटा आ रहा है या साइट एकदम पूरी ब्लर्ड आ रही है, मतलब ब्लर्ड मतलब पूरी जम्बल्ड आ रही है, कुछ टैक्स यहाँ पर हिल जा रहा है, सो समटाइम्स इट मे हैपन्स। ओके तो ऐसे ही कुछ हमारे साथ में भी हो सकता है अगर सिक्वेंसिंग अगर नहीं अप्लाई की। सो दिस इज वन ऑफ द यू नो वेरी स्मॉल मैकेनिज्म इट इज बट स्टिल वेरी इंपॉर्टेंट वन, सो दैट द पैकेट्स एंड द फ्रेम्स कैन बी यू नो कलेक्टेड एट द रिसीवर साइड इन ऑर्डर एंड वी कैन आइडेंटिफाई विच हैज बीन लॉस्ट एंड विच हैड बीन रिसीव्ड। ओके सो बेसिकली सिक्वेंसिंग इज डन। एक्नॉलेजमेंट तो आपको पता है, आफ्टर सेंडिंग सक्सेसफुली द पैकेट, आफ्टर सेंडिंग द पैकेट सक्सेसफुली देर मस्ट बी एन एक्नॉलेजमेंट फ्रॉम द रिसीवर साइड सो दैट द नेक्स्ट पैकेट कैन बी सेंड इन कनेक्शन ओरिएंटेड सेक्शन एंड इन कनेक्शन लेस वी आर नॉट वरीड अबाउट द एक्नॉलेजमेंट। एक भेजे दूसरा भेजो, दूसरा भेजे तीसरा भेजो, सो इन कनेक्शन लेस दे आर नॉट वरीड अबाउट द सिक्वेंसिंग, दे आर नॉट वरी अबाउट द एक्नॉलेजमेंट एंड ऑल दैट। ठीक है सो ये एरर कंट्रोल फ्लो कंट्रोल सॉरी एरर कंट्रोल के अंदर ये दो चीज़ें होती हैं।
यहाँ पे कुछ लिखा नहीं हूँ, यू कैन रीड इट फ्रॉम बुक्स ऑल्सो। सो यहाँ तक है आप लोग का। इसके बाद में फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे कनेक्शन ओरिएंटेड एंड कनेक्शन लेस सर्विस। ओके, मैंने आपको बताया कि यू आर हैविंग टू मेन नो फोकस ऑन, यू हैव मेन टू टॉपिक्स ऑन विच यू कैन फोकस, दैट इज कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस और वी कैन से कनेक्शन लेस सर्विस। ओके, एंड कनेक्शन लेस सर्विस, थोड़ा सा अलग जा रहा हूँ। सो कनेक्शन लेस सर्विस बेसिकली कौन से प्रोटोकॉल की आपकी, दैट इज यूडीपी। योर यूडीपी इज द प्रोटोकॉल विच इज कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल। ओके, वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट दीज टू सर्विसेज इन क्वाइट डीप। ओके, दिस इज कनेक्शन लेस सर्विस, कुछ लिखा उसके बारे में। दिस इज जस्ट अ डाइग्राम फ्रॉम विच यू कैन ईजिली एक्सप्लेन द वर्किंग ऑफ दैट पर्टिकुलर कनेक्शन लेस सर्विस। ओके, सो वी कैन हैव एटलीस्ट दिस कनेक्शन लेस सर्विस। So let us start this connection less and connection oriented service. I didn't see the time, but I now see that we have 6 minutes remaining. Okay. So according to the connection less and connection oriented service, we always tell that in connection oriented service, we always used to say that there is a dependency or there is a connectivity between each and every packet. Okay. For example, we have a data. We have a 700 MB key file. We have a data file. We have a movie. Okay. We have a movie of 700 MB, usually 700 MB, 800 MB की normally एक normal quality की होती है। So 700, 800 MB की एक movie है। Okay, if you want to send that particular movie to someone else, okay, then what will happen in connection? Sorry. So when you will send, so just imagine कर लो, जब भी कोई data आप transmit करने की बात करो, so just try to imagine the OSI reference model, ठीक है? स्टार्टिंग फ्रॉम टॉप, ठीक है, बिकॉज आपका डेटा ऊपर से निकलेगा। कहाँ से निकलेगा? ऊपर से बोले तो एप्लीकेशन लेयर से। तो यू हैव एन एप्लीकेशन लाइक यू आर यूजिंग द जीमेल और यू आर यूजिंग द ड्राइव। फॉर एग्जाम्पल, यू आर अपलोडिंग द मूवी। ओके, यू आर अपलोडिंग द मूवी ऑन ड्राइव। सो यू हैव सेलेक्टेड द मूवी एंड यू जस्ट क्लिक ऑन द अपलोड बटन। ओके, तो अब आपकी आपकी जो मूवी है वो एक साथ में जाने वाली है? नहीं, आप देखते होंगे ऐसा होता है कि आपका जो सीक बार होता है, जो जो आपका ग्रीन बार होता है, अपलोड छट 100% एक साथ में चलेगी, ऐसा होगा? ऐसा नहीं होता है। तो फिर कैसा होता है, आपकी मूवी को पार्ट बाय पार्ट में उसके पैकेट बन के जाएंगे, ठीक है? वी ऑल नो दैट। अब उसके जो पैकेट्स बनेंगे उसकी साइज डिपेंड है, कौन सा यूज हो रहा है, कैसे कैसे बन के जा रहे हैं, बिकॉज बहुत सारे पैकेट बनेंगे, ठीक है? बड़े बड़े पैकेट तो होते नहीं है, ठीक है? पैकेट साइज भी होती है, तो आपके बहुत सारे नंबर ऑफ पैकेट्स बनेंगे। अब एक एक पैकेट आपके जाएंगे, अब वो उतरेंगे नीचे से एप्लीकेशन लेयर से नीचे। कौन सा लेयर है? प्रेजेंटेशन लेयर। तो प्रेजेंटेशन लेयर में आपका चेक होगा, क्या चेक होगा? आपका जो फॉर्मेटिंग है वो चेक होगा, भाई चलो ओके, फॉर्मेटिंग नीचे आ गए। सेशन लेयर है, सेशन लेयर में इस पैकेट के जाके रिस्पॉन्स आने तक का सेशन मेंटेन करने की जिम्मेदारी सेशन लेयर की हो गया। नीचे आ गया ट्रांसपोर्ट लेयर पे, ट्रांसपोर्ट लेयर पे कहाँ से निकला है वो? ड्राइव से। ड्राइव मतलब गूगल, गूगल मतलब गूगल क्रोम, ठीक है? मतलब गूगल क्रोम का जो प्रोसेस है वहाँ से डेटा निकला है। तो ट्रांसपोर्ट लेयर उसका पोर्ट नंबर वगैरह मेंशन कर लिया, आगे चला, हेडर ऐड हुआ, नीचे आया, लॉजिकल एड्रेस ऐड हुआ, फिजिकल एड्रेस हुआ, सब नीचे आ गया फिजिकल लेयर के पास में। अब फिजिकल लेयर विल व्हाट विल डू, विल ट्रांसफर द रॉ बिट्स, ठीक है? रॉ बिट्स में और उसके टुकड़े कर करके वो ट्रांसफर करेगा। अब आपका डेटा कहाँ ट्रैवल कर रहा है? आपका डेटा ट्रैवल कर रहा है वायर के अंदर, केबल में, मीडिया में, ट्विस्टेड पेयर केबल, फायर आपका फाइबर ऑप्टिक केबल, कोएक्सियल केबल, उसमें से डेटा आपका ट्रैवल कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, रिसीवर के पास पहुंचा, रिसीवर ने रिसीव किया। अब आपका डेटा गैदर होना शुरू होगा, एक पैकेट फॉर्म हुआ आगे भेजा, दूसरा पैकेट आया आगे भेजा, तीसरा पैकेट फॉर्म हुआ आगे भेजा, पैकेट बाय पैकेट आते जाएगा। वहां पर आपके हेडर्स ऐड हुए थे, यहाँ पर हेडर रिमूव होना शुरू हो जाएंगे, इनकैप्सुलेशन हुआ था, डीकैप्सुलेशन होना शुरू हो जाएगा, वही जो जितना आप लोग इमेजिन कर रहे हो वो सब यहाँ पर होता जाएगा। अब यहाँ से होते, तो कहने का मकसद ये है, इफ यू आर गोइंग टू यूज द ट्रांसपोर्ट टीसीपी, दैट इज ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल फॉर डेटा ट्रांसफर, देन देयर इज अ कनेक्टिविटी बिटवीन और देयर इज अ डिपेंडेंसी बिटवीन ईच एंड एवरी पैकेट। ओके, वही कनेक्शन लेस सर्विस के अंदर वो डिपेंडेंसी नहीं होती। मतलब पैकेट्स का आपस में एक दूसरे से रिलेशन क्या है? एग्जाम्पल दिया मैंने आपको, 700 MB की फाइल भेजा आपने, थोड़ा छोटा कर लो, आपने 2 MB की फाइल भेजा, 1 MB की फाइल भेजा, ठीक है? 1 MB की फाइल भेजा, उस 1 MB के आप उसके आपके सिस्टम ने इसके टुकड़े किया, आप 15 उसके पैकेट्स बनाया, 15 पैकेट्स बनाया भेजा आगे। अब ये 15 पैकेट्स का आपस में रिलेशन है, क्या रिलेशन है?
कि ये सारे के सारे जो 15 पैकेट्स है दे बिलोंग्स टू द सेम डेटा, ओके। बट इन वही बात अगर कनेक्शन लेस में करो तो कनेक्शन लेस हमको भाई भाई नहीं समझता, वो सबके साथ में सौतेला सलूक करेगा, कभी किसी को भेज दिया, कोई आया नहीं आया, रुकने नहीं, मतलब इन शॉर्ट आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जाम्पल। सो देर इज नो कनेक्टिविटी और देर इज नो रिलेशनशिप बिटवीन द पैकेट, और वी इन शॉर्ट वी कैन से देर इज नॉट देर इज नॉट अ डिपेंडेंसी बिटवीन ईच एंड एवरी पैकेट इन द कनेक्शन लेस सर्विस, बट इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस देर इज अ डिपेंडेंसी, देर इज अ डिपेंडेंसी बिटवीन ऑल द पैकेट। तो एक सिंपल है। अब उसके अंदर बेसिकली हमारा अगर कनेक्शन लेस की बात करेंगे, सिंपल अगर कनेक्शन लेस की बात करेंगे, जितनी आपको इतना पूरा पूरा स्लाइड दिख रहा है, सो यू कैन जस्ट एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम, ठीक है। डायग्राम क्या बोलता है, सिंपल, क्लाइंट प्रोसेस सर्वर प्रोसेस। क्लाइंट सर्वर मतलब क्या, आपका सेंडर रिसीवर, ठीक है। यहाँ से आपका आपको पैकेट भेजना थे, आपको डेटा भेजना था, एक छोटी सी MP3 फाइल भेजना थी, ओके, 1 MB की, 0.5 MB की फाइल भेजना थी। सिस्टम हैज डिवाइडेड इनटू 3 पैकेट्स, पैकेट नंबर 0, पैकेट नंबर 1, पैकेट नंबर 2। तो यहाँ पे नाम अलग दिया, आप लोग कंफ्यूज होना मत, ठीक है। मैसेज 0, मैसेज 1, मैसेज 2 ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ पर मैसेज 0, मैसेज 2, मैसेज 1, ठीक है। यहाँ पर उसने मैसेज यूज किया है, फिर उसके बाद में पैकेट यूज किया है, फिर यहाँ पर मैसेज यूज किया है। तो आप, उसने सबसे पहले क्या किया, मैसेज 0 भेजा। तो ये मैसेज 0 जब आपका डेटा मीडिया में और चैनल पे जब ट्रैवल करता है तो उसको मैसेज नहीं बोला जाता, उसको फिर पैकेट बोला जाता है, इसलिए इसने यहाँ पर पैकेट नाम लिया। सो इट हैज सेंड फर्स्ट मैसेज 0। तो मैसेज 0 आपका रिसीव हो गया यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में उसने भेजा मैसेज 1, ठीक है। तो मैसेज 1 बहुत डिले हो गया। अब क्यों हो गया, कहीं पर रुक गया था, कहीं पर खो गया था, या फिर वापस से बीच में उसको रिसेंड किया गया, वट एवर जो भी था रीजन, तो वो आपका मैसेज 1 दैट इज पैकेट 1 रिसीव नहीं हुआ। उसके बाद में देखो, अभी यहाँ पर आपका कनेक्शन लेस सर्विस है, तो मैसेज 2 जो कि आपका थर्ड मैसेज है, यहाँ पर उसने 0 से स्टार्ट किया है, जो थर्ड मैसेज था उसको उसको कोई परवाह नहीं, ठीक है, या फिर आपके आपके सिस्टम को कोई परवाह नहीं, बिकॉज इट इज यूजिंग द कनेक्शन लेस सर्विस। सो वॉट इट हैज डन, विदाउट नोविंग द स्टेटस ऑफ द मैसेज 1, इट हैज स्टार्टेड द मैसेज 2, ठीक है। मतलब पैकेट 2 को उसने भेजना शुरू किया। अब पैकेट 2 अपना आसानी के साथ में रिसीव हो गया यहाँ पर, लेकिन उसके बाद में जाकर आपका पैकेट 1 रिसीव हुआ। तो द पैकेट्स इन द कनेक्शन लेस सर्विस विद द हेल्प ऑफ कनेक्शन लेस सर्विस मे रिसीव इन, मतलब दे रिसीव नॉट इन ऑर्डर, ओके, दे डिड नॉट रिसीव इन ऑर्डर, दे मे बी मतलब दे मे रिसीव इन, मतलब ऑर्डर में नहीं रहेंगे, सिंपल, आई एम नॉट गेटिंग द प्रॉपर वर्ड फॉर इट। सो आपके जितने भी पैकेट्स हैं, सो वो ऑर्डर में रिसीव नहीं होंगे, बल्कि हो सकता है, पॉसिबिलिटी हो सकता है ऑर्डर में भी रिसीव हो, बट पॉसिबिलिटी इज दैट के ऑर्डर में नहीं रिसीव होंगे, ये भी पॉसिबिलिटी है। तो ये कनेक्शन लेस सर्विस का ये जितना भी यहाँ पर है, तो यहाँ पर आप लोग यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। द सिचुएशन वुड बी वर्स इफ वन ऑफ द पैकेट वर लॉस, सिंस देयर इज नो नंबरिंग ऑन द पैकेट। आपने नंबरिंग की है, सिक्वेंसिंग वगैरह आपके कनेक्शन लेस में सिक्वेंसिंग या नंबरिंग नहीं होती है, इसके लिए भी, और इसके लिए हम लोग को और प्रॉब्लम होता है, कनेक्शन ओरिएंटेड में वो चीज़ होती है, तो वहाँ पर तो उसको हम लोग ने जेनरिक बताए थे, बट यहाँ पर आपके कनेक्शन लेस में वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, वो चीज़ नहीं इम्प्लीमेंट नहीं होती है। एंड यू कैन जस्ट रीड द लास्ट स्टेटमेंट दैट वी कैन से दैट वी डोंट हैव वी हैव नो फ्लो कंट्रोल, वी हैव नो एरर कंट्रोल, वी हैव नो कंजेशन कंट्रोल, एंड वी कैन नॉट इम्प्लीमेंट ऑल दीज कंट्रोल्स, वी कैन नॉट इम्प्लीमेंट ऑल दीज कंट्रोल्स इन अ कनेक्शन लेस सर्विस। तो इन शॉर्ट द समरी इज दैट कनेक्शन लेस सर्विस में ये सारी चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं होती, इसके लिए वो अच्छे से मतलब फंक्शन नहीं कर पाता और परफॉर्म नहीं कर पाता, ठीक है। सो कनेक्शन लेस सर्विस फास्ट तो मिल जाएंगे, थोड़ा फास्ट रहेंगे, 1, 2, 3, 4, एक के बाद में एक सारे मैसेजेस चले गए, अगर अच्छे से पहुंच गए तो बहुत अच्छी बात, नहीं पहुंचे तो वापस से रीसेंड और उस पर सारे केसेस चलेंगे, ठीक है। सो कनेक्शन लेस सर्विस का जो बेस्ट एग्जाम्पल है, आई हैव गिवन यू, दैट इज UDP, दैट इज यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, दैट्स द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ कनेक्शन लेस सर्विस, ओके। कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस है, कनेक्शन ओरिएंटेड उसका एग्जैक्ट अपोजिट है, एंड योर कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस वर्क्स इन 3 स्टेजेस एज यू नो, ये भी चीज़ आप लोगों को पता है, बट स्टिल आई एम रिपीटिंग द थिंग्स। इन कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस इट वर्क्स इन ऑन इन 3 स्टेजेस, फर्स्ट कनेक्शन इस्टेब्लिशमेंट, सेकेंड डेटा एक्सचेंज, थर्ड टीयर डाउन फेज। तो पहला फेज कौन सा, इस्टेब्लिशमेंट फेज,
connection establishment phase. Second, data exchange phase. Number three, tear down phase. मतलब पहले connection बनाने का, फिर data transfer करना, उसके बाद में फिर connection को remove करना, connection को tear करना. These are the three phases in the connection oriented service. And with the help of these three phases, it is the reliable service as compared to the connectionless service. There is a coordination between the two end host. ये host आपका sender, आपका receiver दोनों के बीच में coordination होगा इसके through. Coordination कैसे होगा? जब आप connection establish करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक connection, तो इसको बोलेंगे भाई मैं connection establish कर रहा हूँ, ठीक है? वो बोलेंगे हाँ ठीक है. फिर उसके बाद में फिर data transfer होगा, वो भी एक्नॉलेजमेंट, हाँ भाई मैं रेडी हूँ, तो तू रेडी? वो बोलेगा हाँ रेडी है. फिर डेटा ट्रांसफ़र करेगा, डेटा मिला, हाँ मिला, उसका फिर एक्नॉलेजमेंट आएगा. उसके बाद में भाई हो गया डेटा ट्रांसफ़र, ठीक है हो गया. उसके बाद में फिर क्या करेंगे? कनेक्शन टीयर डाउन करें. तो देर इज़ अ कोऑर्डिनेशन बिटवीन द टू होस्ट एंड द ऑल द राउटर बिटवीन दीज टू होस्ट. ओके, सो वी कैन इम्प्लीमेंट फ्लो कंट्रोल, वी कैन इम्प्लीमेंट एरर कंट्रोल, वी कैन इम्प्लीमेंट द कंजेशन कंट्रोल इन द कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस. दैट्स व्हाई दिस इज द आपका रिलायबल सर्विस. दिस इज आल्सो कॉल्ड एज द रिलायबल सर्विस, गुड सर्विस एज कंपेयर्ड टू द कनेक्शन लेस सर्विस. ओके, सो यहाँ तक हम लोग रुकते हैं. दीज आर यू नो बेसिक बेसिक पॉइंट्स से आपको कनेक्शन ओरिएंटेड, कनेक्शन लेस के बारे में मुझे स्टार्ट किया, ठीक है? रिमेनिंग इसके बाद का जो हम लोग कल देखेंगे, कल नहीं बल्कि जब भी रहेगा लेक्चर तब देखेंगे. लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग फर्स्ट. ओ स्टॉप द रिकॉर्डिंग, स्टॉप द रिकॉर्डिंग.